सावधान रोज विश्राम रोज सावधान दौड़ कदम ताल एक दो एक दो एक दो एक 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 दौड़ थम 1 2 3 4 अच्छा रोज विश्राम नंबर 2 करो सावधान पंप के 3 कदम पीछे लाइन बंद 1 2 अप 1 2 अप 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 अप 1 2 3 4 बंद करेंगे अप 1 2 बंद करेंगे तो आप बोलेंगे करेंगे अप अप जैसे थे एक साथ विश्राम होगा अब बोल अप नंबर 2 करो सावधान पंप का घेरा लगाओ 1 2 अप 1 2 3 4 सजेंगे अप विश्राम बनाएंगे अप नंबर 2 करो सावधान खुले पानी से काम करने के लिए एक सेक्शन से 6 होज का 2 डिलीवरी लाइन क्रूज शुरू करो 1 2 अप पीछे आ जाएगी पीछे जाएगी पीछे जाना है ठीक है हाँ ऐसे घुमा के ए लड़की इतने ऊंचे नहीं यहाँ से जाते हैं चल शाबाश सीधा सीधा जाएंगे सीधा जाएंगे सिंगल 1 2 सिंगल बगल 1 2 1 2 उठने से फंसा उसको उठने पे चल 1 2 3 4 नीचे वापिस लगाया आप पे एक राउंड में डबल राउंड करते नंबर 2 तत्काल गणना करायला संपर्क करा पुन्हा ध्यान दे कांस्टेबल सत्तावन तत्काल गणना करायला संपर्क करा नंबर 6 पंप की दूसरी डिलीवरी का पानी खोलो ये इनके दहाने चल देंगे नंबर 6 सारी लाइन बंद करो सामान लपेटो रस्सी खोलो पहले एक उंगली से खोल रही रस्सी क्यों पूरे हाथ में क्या रखा तेरे वो लगी है सर हाथ छिल गया सावधान श्रीमान अग्निशमन कार्य पूर्ण हुआ सामान चेक किया सही पाया अग्रिम आदेश श्रीमान अपना स्थान लो नंबर 2 करो सावधान लाइन तोड़